दोस्तों, हरे धनिए में एंटीऑक्सीडेंट जो कैंसर से फाइट करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी जो जोड़ों के दर्द को दूर करता है, डिटॉक्स करता है बॉडी को, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, थायराइड को कंट्रोल करता है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है और मेटाबॉलिज्म। नमस्कार दोस्तों, मैं उषा चौधरी, आपकी दीदी, और आज का हमारा विषय है हरा धनिया। कोरिएंडर लीव्स। ये हरा धनिया औषधीय गुणों की खान है। सब्जी में तो स्वाद बढ़ाता ही है। ये हर जो भी हमारी डिशेज होती है, नमकीन, हर डिश का स्वाद दुगना कर देता है। और इसकी चटनी, हरे धनिया की चटनी के नाम से तो मुंह में पानी आने लगता है। जितना इसका स्वाद और सुगंध अच्छी है, उतने ही इसमें गुण हैं। जो इसके न्यूट्रिएंट है वो क्या क्या है मैं आपको बता देती हूँ, और ये किस किस उसमें औषधि के रूप में काम करता है, क्या करता है बता देती हूँ। और पानी सबसे ज्यादा है इसमें। पानी इसमें 85% तक पानी है। तो जो लोग वेट घटाना चाहते हैं, प्रोटीन है, वाटर है, फाइबर है। तो प्रोटीन, वाटर और फाइबर तीनों चीज ही आपका वेट लॉस करने में मदद करती हैं। फाइबर से हमारा पेट फुलफिल रहता है, तो हमें बहुत देर तक कुछ खाने की जरूरत नहीं पड़ती। और पानी अगेन उसे बिल्कुल डिटॉक्स करता है, इसलिए बढ़िया है। और हमारे ब्लड को पतला करता है। और प्रोटीन हमारी मसल्स हेल्थ के लिए अच्छा है। इसमें है विटामिन ए। विटामिन ए इसमें बहुत ज्यादा है, तो ये हमारी स्किन का भी ख्याल रखता है और हमारे ब्लड को भी प्यूरिफाई करता है। विटामिन सी है, अगेन एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट है तो फ्री रेडिकल्स से लड़ता है। फ्री रेडिकल्स से लड़के उसे अच्छे न्यूट्रल सेल में कन्वर्ट करता है। तो एक तरह से कैंसर अवरोधी भी है। कैंसर की बीमारी में भी हरा धनिया दिया जाता है काफी। एंटी इन्फ्लेमेटरी है, तो सूजन को भी कम करता है। और सूजन कम करता है, इसलिए ये जो जोड़ों के दर्द में भी लाभदायक है। आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, सोडियम, क्लोरीन, फास्फोरस और पोटेशियम। न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज्यादा है हरा धनिया खाने से। जैसे मैं कल की वीडियो में बताया था, ये भी मूत्रवर्धक होता है। तो किसी को यूरिन कम आ रहा हो तो वो ज्यादा खाए, क्योंकि इसमें पानी का कंटेंट ज्यादा है, इसलिए ये मूत्रवर्धक है। थायराइड को कम करता है। थायराइड के लिए हमें हरा धनिया के बजाय सूखा धनिया रात को भिगो दें और सुबह उसका पानी पिएं उबाल कर। वो आपके थायराइड को भी कम करेगा और आपके मेटाबॉलिज्म को भी बढ़ाएगा। ये हरा धनिया भी मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, तो इसलिए वजन कम करने के लिए भी अच्छा है और वजन बढ़ाने के लिए भी अच्छा है। क्योंकि मेटाबॉलिज्म अच्छा होना चाहिए, और चाहे हम वजन कम करें चाहे हम वजन बढ़ाएं, तब भी मेटाबॉलिज्म मजबूत होगा, तभी बढ़ेगा। और पुदीना दोनों एंटीऑक्सीडेंट है। अगर इनकी मिला के चटनी बनाई जाए तो वो यूरिक एसिड में बहुत लाभ करती है। और ये हरे धनिए की जो जड़ है, ये स्पर्म, जो जेंट्स के स्पर्म काउंट भी बढ़ाती हैं। तो इन हरे धनिए की जो जड़ें हैं, ये स्पर्म काउंट भी बढ़ाती हैं। और इसलिए लोग धनिए की पत्तियां लेते हैं और पीछे का छोड़ देते हैं। ये डंडियां और यहाँ तक काफी गुणकारी है, तो इसलिए पूरा खाए, छोटे छोटे पीस करके पूरी डंडियां फेंके ना। इसका पत्तियां, तन सब लाभदायक है। सिर्फ धो ले अच्छे से। और कोई भी पत्तेदार सब्जी, चाहे वो पालक हो, चाहे मूली के पत्ते हो, मेथी हो, ऐसे इस तरह पहले धो ले, सुखा ले, उसके बाद काट ले।
धोने के बाद काटें, कभी भी काटने के बाद ना धोए। काटने के बाद धोने से उसका क्लोरीन निकल जाता है, उसका विटामिन B12 निकल जाता है, उसके सारे न्यूट्रिएंट्स निकल जाते हैं। फिर आप आपको जो हरी सब्जियां खा रहे हो उसका कोई लाभ नहीं मिलता। आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। सब स्वस्थ रहे, मस्त रहे और देखते रहे दीदी का चैनल बाय उषा चौधरी।